सब्सक्राइब करिए लेट्स टेक रिव्यू के चैनल को फॉर लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो, साथ ही साथ प्रेस करिए बेल आइकन को फॉर नोटिफिकेशन ऑफ अवर लेटेस्ट वीडियो। हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं आपका होस्ट दिशु खन्ना और स्वागत है आपका लेट्स टेक रिव्यू के चैनल पे। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पिछला वीडियो पसंद आएगा, जो था Asus के लैपटॉप Asus VivoBook 14X03, जिसका करा था अनबॉक्स, एक फर्स्ट इंप्रेशन टाइप रिव्यू बताया था, प्राइस बताया था, रिव्यू बताया था। हाँ, मुझे पता है कि वो 2 हफ्ते पहले आया था वीडियो, उसके बाद कोई वीडियो नहीं आया। ट्रैवल वगैरह कर रहा था, कुछ काम था, जरूरी ऑफिस का काम था, तो इसलिए वीडियो नहीं आया। बट अब फिर से रेगुलर वीडियो आएंगे। तो दोस्तों, आज मैं ला रहा हूँ बिल्कुल एक नया वीडियो, बिल्कुल एक नए प्रोडक्ट के ऊपर। आज का प्रोडक्ट है हमारा एक स्पीकर। ट्रीबिट एक ब्रांड है जिसने अभी थोड़े दिन पहले इंडियन मार्केट में निकाला है अपना न्यू स्पीकर एक्स साउंड गो। तो वो है मेरे पास। अनबॉक्सिंग पर्पस के लिए एक रिव्यू, फर्स्ट इंप्रेशन रिव्यू दूंगा, प्राइस बताऊंगा, अवेलेबिलिटी बताऊंगा और थोड़ा कनेक्ट करके भी दिखाऊंगा और साउंड क्वालिटी भी चेक करके बताऊंगा इस वीडियो में मैं आपको। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं और आपको दिखाता हूं स्पीकर के बारे में। मुझे काफी सही लगा है स्पीकर, और स्पीकर का बेस काफी अच्छा है। मुझे अच्छा लगा स्पीकर का बेस, और वेट भी काफी लाइट है, मतलब हेवी नहीं है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं और आपको दिखाता हूं स्पीकर के बारे में, जो है ट्रीबिट। ये हमारा स्पीकर ट्रीबिट का एक्स साउंड गो पोर्टेबल वायरलेस स्पीकर। जैसे कि आप देख सकते हैं बॉक्स के ऊपर डिज़ाइन बना हुआ है स्पीकर का। तो पीछे जाएंगे, दूसरी साइड आपको दिख जाएगा वाटरप्रूफ है, बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छा है, स्पीकर फ़ोन है और साथ ही सुपीरियर साउंड है। तो ये भी काफ़ी सही चीज़ लगी मुझे। दूसरी साइड जाएंगे, आपको QR कोड मिल जाएंगे, जिससे सपोर्ट के आप जा सकते हैं और फेसबुक वगैरह पे भी रिव्यू कर सकते हैं इसको। दूसरी साइड पर आपको मैन्युफैक्चरिंग वगैरह, प्राइस वगैरह के बारे में बता रखे और दूसरी इन्फॉर्मेशन भी दे रखी है। तो अब करते हैं हमारे बॉक्स को ओपन और जानते हैं कंटेंट क्या क्या है बॉक्स के अंदर। काफ़ी अच्छे सील पैक करके दे रखे ब्रांड ने स्पीकर को, तो सील में थोड़ी मशक्कत करनी पड़ेगी आपको, बट सील है अच्छा है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, अभी खोल लिया मैंने, बॉक्स ओपन कर लिया। बॉक्स काफ़ी अच्छे है, पैक हो रखा है। ऊपर यहाँ दिखता है वेलकम टू ट्रीबिट सुपर यूज़र। उसके बाद आपका स्पीकर आपको ऊपर ही पड़ा मिल जाएगा। तो स्पीकर देखते हैं, स्पीकर जैसे कि निकालता हूँ, ये भी पैक पड़ा हुआ है अच्छे से। तो ये भी काफ़ी सही चीज़ लगी मुझे, ब्रांड ने प्रोटेक्शन अच्छे दे रखे है। उसके बाद आपको मिल जाता है नीचे ही इसके आपका केबल, माइक्रो USB केबल, जो चार्ज करने के लिए आपके स्पीकर को काम आएगा। उसके साथ ही साथ आपको दूसरी चीज़ें भी मिल जाएंगी, जैसे यूज़र मैनुअल और वारंटी कार्ड गाइड वगैरह। तो ये भी काफ़ी सही चीज़ है, हर चीज़ दे रखी है ब्रांड ने अब स्पीकर के साथ कि आपको अवेलेबल हो रही है हर चीज़। तो देखते हैं पहले केबल की क्वालिटी। केबल की क्वालिटी नॉर्मल है। हाँ, स्पीकर को चार्ज करने के लिए 2.5 से 3 घंटा लग जाता है, तो वो भी ठीक लगा मुझे। बाकी ये यूज़र मैनुअल तो दे ही रखा है और उसके अंदर हर चीज़ बता रखी है। उसके साथ ही साथ एक $1 का वो मिल जाता है फॉर एवरी चाइल्ड वगैरह के लिए कंट्रीब्यूशन का पार्ट, और थैंक्स फॉर परचेजिंग का भी आपको मिल जाएगा। और पता रखे वारंटी वगैरह का, जो मैंने एज यूजुअल बताया था कि वारंटी कार्ड आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो और ये एज यूजुअल यूज़र मैनुअल की कैसे कनेक्ट करना है आपके स्मार्टफोन से, तो हर चीज़ वो पता रखे। तो देखते हैं अब हमारे स्पीकर को कैसा है। हमारे स्पीकर का डिज़ाइन, मुझे डिज़ाइन काफ़ी सही लगा, काफ़ी अच्छा है, पोर्टेबल सा स्पीकर है, बहुत सही डिज़ाइन है, बहुत लाइट वेट है। अभी वेट भी मैं अगर फील नहीं हो रहा है, इतना हैवी होते हैं कहीं स्पीकर्स, तो वो भी सही है। और बटन्स की बात करूँ तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि एक पावर बटन है, ब्लूटूथ का बटन है, उसके बाद पॉज प्ले का बटन है, उसके बाद वॉल्यूम इंक्रीज एंड वॉल्यूम। और ये पीछे आप जाओगे तो पीछे आपको दिख जाएगा कि लिखा हुआ है एक साउंड गो, जो स्पीकर का नाम है। और साइड में आपको पोर्ट्स मिल जाएंगे, नॉर्मल चार्जिंग पोर्ट और 3.5 mm जैक। तो हाँ, आप 3.5 mm जैक आपको मिल जाएगा स्पीकर के साथ, वो भी काफ़ी सही चीज़ है कि आपको कनेक्ट करना हो, ब्लूटूथ नहीं हो रहा तो 3.5 mm जैक से कनेक्ट कर सकते हो आप इसे। तो देख सकते हो डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे, काफ़ी सही डिज़ाइन दिया है ब्रांड ने, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन दिया है। ब्लूटूथ 4.2 है हमारे स्पीकर में। जैसे ही आप पावर बटन को प्रेस करेंगे 5 सेकंड के लिए वो ऑन हो जाएगा, ब्लू सा लाइट जलना शुरू हो जाएगा। उसके साथ ही साथ ब्लूटूथ का बटन भी आपको प्रेस करना पड़ेगा ताकि वो ब्लूटूथ मोड में एंटर हो सके। और बाकी आप इसे किसी से भी कनेक्ट कर सकते हो, जो ब्लूटूथ डिवाइस होंगे। अगर आपके टीवी से भी कनेक्ट कर सकते हो, क्योंकि ब्लूटूथ तो है ही है इसमें, तो आप अपने टीवी से भी कनेक्ट कर सकते हो। आजकल एंड्रॉयड टीवी आ रहे हैं, तो ये देख सकते हो, आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन के ऊपर। अब ये लाइट ब्लिंक करनी शुरू हो गई है, तो अपने स्मार्टफोन से भी कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ कि किस नाम से शो करेगा। तो ट्रीबिट एक्स साउंड गो के नाम से शो करेगा आपके स्मार्टफोन में भी, फॉर मेकिंग कॉल्स एंड मीडिया प्लेबैक। तो मैं कनेक्ट करके भी दिखा दिया। चलिए अब इसका एक साउंड टेस्ट करते हैं। साउंड टेस्ट दिखाता हूँ आपको कैसा है साउंड टेस्ट इसका। एक और सॉन्ग देखते हैं। Listen to the latest trending Bollywood songs for free only on Gaana. Download the app now. Ads. Representative demonstrated the use of firefighting techniques. That sounds
लुक गुड। मुझे ठीक लगा साउंड, बाकी मुझे उम्मीद है आप यूज़ करोगे तो पसंद आएगा। इसका प्राइस, मुझे उम्मीद है आपको साउंड टेस्ट पसंद आएगा। तो इसका प्लेबैक टाइम 24 घंटे बताया ब्रांड ने, मैंने 8-9 घंटे यूज़ करा तो ये परफेक्ट चला। चार्जिंग भी 2-3 घंटे में हो गई थी। काफ़ी मतलब ईजी टू यूज़ है, कैरी है, डस्ट प्रूफ है, ड्यूरेबल है और वाटर प्रूफ भी है। तो मुझे अच्छा लगा स्पीकर काफ़ी। साथ ही साथ हमारा स्पीकर वाटर प्रूफ भी है, तो वो भी काफ़ी सही चीज़ लगी मुझे। अगर इसके प्राइसिंग की बात करूँ तो 2099 इसका प्राइसिंग है। 2099 पे अवेलेबल हो जाएगा आपको amazon.in पे, और ब्लैक कलर में अवेलेबल होगा। बाकी मुझे सही लगा है स्पीकर, अच्छा स्पीकर है, आप प्रेफर कर सकते हो इसे। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक करिए, इस पे कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, और साथ ही साथ हमें फॉलो करिए सोशल मीडिया पे भी, ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहें लेटेस्ट स्मार्टफोन एंड गैजेट्स के लॉन्चेस के बारे में। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया के लिंक मिल जाएंगे, तो फॉलो करते रहिए।